देखिए पाकिस्तान रेलवे को बस खुदा ही चला रहा है। यहाँ पे देखो एक तरफ बोल्ट लगा ही नहीं हुआ, दूसरी तरफ लकड़ी लगी हुई है। अब हम लकड़ियों पे चल रहे हैं, ये कभी भी निकल सकती हैं। तो ये टेढ़ी हो चुकी थी तो उसे सीधा करने के लिए ये देखो लकड़ी का टुकड़ा लगा दिया गया है कि ये पटरी सीधी हो जाए। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। और इस वक्त हो चुकी है सुबह, हम जाग चुके हैं। हल्की फुल्की सर्दी भी है और हमने अभी तक नाश्ता नहीं किया, तो हम जा रहे हैं चाय लेने के लिए। उसके बाद बिस्किट वगैरह भी ले आएंगे। और यहाँ पे पराठे वगैरह रखे हुए हैं, तो ये अपना शहज़ादा खा रहा है और ऊपर हमने पराठे रख दिए हैं। तो थोड़ी देर में मैं जो चाय वगैरह लेकर आता हूँ, तो इंशाल्लाह हम नाश्ता करके निकलेंगे दरबार की जानब। वहाँ से हम देंगे हाज़िरी और फिर हम चले जाएंगे रेलवे स्टेशन पर, जहाँ पे शालीमार की हमने टिकटें बुक करा दी है। वहाँ से शालीमार में बैठ के हम निकलेंगे घर की जानब। तो भाई साथी सारे उठ चुके हैं, बाकी कुछ सो भी रहे हैं, लेकिन ये नाश्ता करके सोए हुए हैं। और मैंने भी नाश्ता नहीं किया और रेहान ने भी नहीं किया, बाकी यासीन तो नाश्ता कर रहा है। तो इंशाल्लाह नाश्ता करने के बाद हम सीधा चलते हैं दरबार पर। यह है कम्प्लेक्स और कम्प्लेक्स के सामने ये चाय, और यहाँ से मैंने ले लिए रेहान के लिए बिस्किट, और ये चाय हमारी बन रही है। यह चाय पीने के बाद हम निकलते हैं सीधा दरबार की जानब। अभी मैं कम्प्लेक्स के सामने खड़ा हूँ और यहाँ से चाय बनवा रहा हूँ। ये सुबह का टाइम, इस वक्त बहुत ठंड है। और ये है दौलत गेट, एक चौक है, ऊपर से मेट्रो लाइन गुजरती है। सुबह का टाइम है, अभी कुछ दुकानें बंद हैं, कुछ खुली हो चुकी हैं। और मेरे दोस्त मेरे सामने मेरे पीछे आ रहे हैं और हम साथ साथ जा रहे हैं। आज हमारा मुल्तान को है अलविदा। हम जा रहे हैं गौस पानी ज़करिया की मज़ार पर दरबार सलामी देने के लिए। उसके बाद हम निकलेंगे अपने घर की जानब। सर्दी भी आज बहुत है, अभी तक सूरज नहीं निकला। ये मशरक़ का जानब है, लेकिन अभी तक सूरज नहीं निकला। तो आज आखिरी दिन है हमारा। इस वक्त हमारे धुआं निकल रहा है। दोस्तों ये है सैयद मखदूम मोहम्मद सज्जाद हुसैन शाह कुरैशी। ये शाह मोहम्मद कुरैशी के वालिद साहब थे और ये पंजाब के गवर्नर थे। और माशाल्लाह साईं शाह मोहम्मद कुरैशी की जो पूरी फैमिली, वो पढ़ी लिखी एक फैमिली है। और उनके ये भी दूसरे रिश्तेदार हैं, ये भी साबिक गवर्नर पंजाब थे, नवाब सादिक हुसैन कुरैशी। ये भी पंजाब के गवर्नर रह चुके। और साईं शाह मोहम्मद कुरैशी को आप वैसे जानते ही हैं कि वो 2 मरतबा रह चुके हैं वज़ीर ख़ारिजा।
और ये चीफ़ मिनिस्टर, सॉरी ये वज़ीर आला पंजाब रह चुके हैं। चीफ़ मिनिस्टर और गवर्नर दोनों रह चुके हैं। ये साबिक़ गवर्नर और चीफ़ मिनिस्टर पंजाब रह चुके हैं। और साईं शाह महमूद कुरैशी के वालिद साहब जो है खादिम सैयद सज्जाद हुसैन शाह कुरैशी साहब, वो गवर्नर पंजाब रह चुके हैं। तो ये पढ़ी लिखी फैमिली से बिलोंग करते हैं। और ये मज़ार है गौस बाउद्दीन ज़करिया की, ये इन्हीं के औलाद हैं। तो अभी हम जाते हैं शाहरुखुद्दीन आलम की मज़ार पर। बनवा रहे हैं पेन, और ये पेन वगैरह बनवाएंगे। तो और सज्जाद भाई भी आ रहा है, ये बनवाएगा। उसके बाद हम बनवा के निकल जाएंगे आगे इंशाल्लाह। तो अभी देखते हैं। मैंने करा लिए प्रिंट, और इसमें मैंने अपने व्लॉग के नाम से भी करवाई है, वो भी आपको मैं दिखाऊंगा। लेकिन ये शहजाद तेरे लिए मैंने पेन बनवा ली, तू तो हमारे साथ आया नहीं। तो ये पेन है तुम्हारे लिए, अभी दिल लगा के पढ़ना। पेन मैंने बना लिए, समझो कि अभी तुम्हारी समझो पूरी होशियारी इस पेन पे टिकी हुई है। ये जादुई पेन है, ये उसमें पेन होती है। किस में होती है पेन? ये कौन से ड्रामे में होती है? ओ, ये शक्ला का बूम बूम वाली पेन है, और शहजाद के लिए हमने बनवाई है। हम हैं रेवाड़ी के दुकान में मौजूद, और हम खा रहे हैं समोसे रोल। ये सज्जाद अपने हिस्से का खा रहा है, और मेरे हिस्से का ये रखा हुआ है। ये सज्जाद, ये आ गया मौला बख्श भाई, और मैं यहाँ पर बैठा हूँ। यहाँ से करते हैं हल्का फुल्का रिफ़्रेशमेंट। उसके बाद हम निकलते हैं कम्प्लेक्स पर। वहाँ पे हमारी है पैकिंग मुकम्मल हो चुकी, और इंशाल्लाह ट्रेन में हम जाएंगे, फिर आपको दिखाएंगे बाकी के मनाज़र। गाइस, अभी इस वक्त हम रूम में मौजूद हैं, और इरफान और रहमान की लड़ाई हो चुकी है। ये रहमान कह रहा है कि ये झूठ बोल रहा है। रहमान तो छा दो जाए कूड़ भी होने तो था ना। ये कहता है कि मेरे साथ झूठ बोल रहा है, पैसे पता नहीं कहाँ से निकल रहे हैं, ये तो एटीएम की तरह बना हुआ है। और रहमान को गुस्सा आ गया है, अभी शदीद गुस्से में। अभी ये पैसा मंगा रहा है, देखो। वाह, अभी पैसे मंगवाएगा और एक सूट लेगा। दोस्तों, इस वक्त हम मौजूद हैं मुल्तान में। हमारी गाड़ी 3 घंटे हो चुकी है लेट, इस वजह से हम निकलेंगे थोड़ा सा लेट। तो हम थोड़ी देर के लिए यहाँ बैठते हैं, रेस्ट करते हैं, और हम यहाँ से तकरीबन निकलेंगे 2 या 2:30 बजे, जाएंगे स्टेशन पर, और 5 बजे हमारी ट्रेन पहुँचेगी यहाँ पर, और 20 मिनट का उनका है यहाँ स्टे। उसके बाद ये 5:20 पे निकलेगी। तो हम निकलेंगे। हमारा ओवरऑल सफ़र बहुत अच्छा रहा, कुछ कमियाँ पेशियाँ थी, लेकिन उसको हमने इग्नोर किया। यासीन भाई, इसने ले लिया एक नया सा ट्राउज़र और टी-शर्ट, और उसके साथ ये टोपी वगैरह, तो ये पहन के बैठा हुआ है। उधर रियान टहलता खेलता रहा है, और सज्जाद भाई ने भी 2 सूट लिया है, पेन बनवाई है अपने नाम की। और ड्रे फ्रेंड, मैं भी आपको एक पेन दिखा देता हूँ, एक नहीं बल्कि मेरे पास बहुत सारी पेन हैं, बहुत सारी पेंट्स हैं आ गई। ये सारी पेंट्स आ गई, जिसमें ये आपके भाई ने बनवाई है अपनी प्यारी बेटी सबा मुमताज़ के लिए। और कहाँ गई? ये है मुनवर भाई की। इस तरह हमारा जो ना व्लॉग, हमारा व्लॉगिंग का जो चैनल है वो ये है, ये हमने अपने व्लॉग के लिए बना ली है। तो बाकी दोस्तों की पेनें बना दी गई है। ये है अपना अहमद रज़ा की, जो मेरा भतीजा है, अहमद रज़ा उर्फ वक़ास भाई। और रियान इधर की भी पेन बन चुकी है, और शहजाद की भी बन चुकी है। बाकी यासीन ने तो अपनी वैसे ही बना ली है पेन। तो रियान तो सुद्धो, ये रियान और यासीन माशाल्लाह खुशगवार और बेहतरीन और खूबसूरत मूड के अंदर। दोस्तों, हम कर रहे हैं मुल्तान को अलविदा, और हमने यहाँ रक्शे मंगवा लिए हैं, ये खड़े हैं, और हमने पैकिंग वगैरह सारी कर ली है, सामान रखा हुआ है, और सारे साथी आ चुके हैं। बाकी कुछ अंदर हैं, वो भी आ रहे हैं कम्प्लेक्स से अंदर से, और हम कर रहे हैं। तो जल्दी से हमारे चैनल को कर दें सब्सक्राइब, लाइक करें, और आगे दोस्तों के साथ शेयर करें। बैठ चुके हैं रक्शे में, और हम जा रहे हैं स्टेशन की जानिब, और वहाँ से हमारी ट्रेन निकलेगी 5 बजे। वैसे निकलना था उसको 1:30 पे, लेकिन ट्रेन हो चुकी है लेट, इसलिए हम 5 बजे निकलेंगे
मुल्तान रेलवे स्टेशन से कराची की जानब। ये मेरे साथी मेरे साथ हैं, कुछ दूसरे रिक्शे में बैठे हुए, कुछ हम यहाँ पर बैठ चुके हैं। तो मुल्तान को कर रहे हैं अलविदा और हम मिलते हैं कराची में। और इस वक्त हम पहुँच चुके हैं भावलपुर रेलवे स्टेशन पर। ये सामने वाली बिल्डिंग भावलपुर रेलवे स्टेशन, भावलपुर नहीं मुल्तान छावनी के स्टेशन पर। ये है मुल्तान छावनी और ये मेरे साथी सारे मेरे साथ हैं। रियान जो ना सामान को खींच आ रहा है। हमने ज़्यादा तो ख़रीदारी नहीं की, लेकिन चलो अभी चलते हैं अंदर बिल्डिंग के अंदर। हम मुल्तान कैंट छावनी पर पहुंच चुके हैं। यहाँ पर हमारे साथी बैठे हुए हैं। ये है मुल्तान कैंट छावनी रेलवे स्टेशन और हम अभी निकल रहे हैं कराची की जानब। हमने जो ट्रेन बुक कराई है वो है शालीमार और इस ट्रेन को निकलना था यहाँ से तकरीबन 1:30 बजे, लेकिन ट्रेन 3 से 4 घंटे लेट हो चुकी है। इस पर समझो कि 5:22 पर यहाँ पर पहुँचेगी और उसके बाद 20 मिनट यहाँ उसका स्टे है। तकरीबन 5:45 को निकल जाएंगे। तो अभी हम मालूमात करते हैं कि हमारी ट्रेन किस ट्रैक पे आने वाली है। तो किसी से मालूम करते हैं, तो हम वहाँ पर जाके अपना सामान वगैरह रखते हैं। दोस्तों अभी हम मुल्तान छावनी स्टेशन पर बैठे हैं, लेकिन हम कहते हैं कि पाकिस्तान रेलवे को बस खुदा ही चला रहा है। यहाँ पे देखो, एक तरफ बोल्ट लगा ही नहीं हुआ, दूसरी तरफ लकड़ी लगी हुई है। अब हम लकड़ियों पे चल रहे हैं, ये कभी भी निकल सकती हैं और हमारे साथ पता नहीं क्या हो जाए। और दूसरा इस तरफ मैं आपको दिखाता, ये देखो इसमें भी बोल्ट नहीं है और इस साथ वाले में भी बोल्ट नहीं है। और ये ट्रेन है बस अल्लाह के सारे चल रही है। और आगे वाला देखो, उसमें भी बोल्ट नहीं है। और वो देखो यार, ये किस तरह से चल रहा है सिस्टम। बस अल्लाह ही हमारा हामी और नासर हो। बाकी पाकिस्तानी रेलवे तो बस अल्लाह के सारे चल रही है। और उधर देखो, उधर भी एक बोल्ट लगा हुआ है और इसमें बोल्ट है ही नहीं। वाह भाई, ये टेढ़ी हो चुकी थी तो उसे सीधा करने के लिए ये देखो लकड़ी का टुकड़ा लगा दिया गया है कि ये पटड़ी सीधी हो जाए। यार अल्लाह ही हमारा मालिक है। बाकी तो देखो हर जगह पे आपको एक ही बोल्ट मिलेगा। जुगाड़, सारा जुगाड़ है। देखो यहाँ पर ट्रेन को टर्न कराया जाता है। यहाँ पर इंजन वाली जो बोगी यहाँ पे लगती है, फिर उसको घुमाते हैं और घुमाने के बाद दोबारा वापसी लेकर जाके रेल के अंदर लगा देते हैं। बाउद्दीन ज़करिया अब ये अभी बहुत लेट पहुंची है कराची से आने वाली बाउद्दीन ज़करिया, जो अभी पहुंच चुकी है मुल्तान कैंट स्टेशन पर। उस वक्त हमें शालीमार एक्सप्रेस में मौजूद और ये मेरे साथी सारे बैठे हैं। सज्जाद भाई सर्दी में ठंडा हो गया है और यहाँ पे अपना जुल्फ़िकार भाई, मामू अमीन, और हम निकल रहे हैं कराची की जानब। मामू इस वक्त हम जा चुके हैं और अभी सामान वगैरह हमने पैक कर लिया, ये रखा हुआ है। और जो हमने कंबल वगैरह खोले थे वो सारे पैक कर लिए और ये सारे शहज़ादे उड़ चुके हैं। अभी हम बस तकरीबन आधे घंटे के अंदर कराची स्टेशन में उतरने वाले हैं। और ये सफ़र बहुत यूनिक रहा क्योंकि ट्रेन के अंदर पानी नहीं था, हमें बाहर से जाकर भर के लाना पड़ा। और दूसरी बात ये कि अच्छा ट्रेन अच्छी तरह से उसने चलाई, ड्राइवर माशाल्लाह ऐसा था बाका जैसे कि राइकिप चला रहा हो, और उसने बिल्कुल अच्छी तरह से हमें टाइम से पहुंचा दिया। पेपर लोग इस्तेमाल लेकिन सिर्फ ट्रेन के अंदर पानी नहीं था, तो वजह से भी परेशानी हुई। रोड़ी स्टेशन पे ट्रेन हुई थी 25 मिनट के लिए, लेकिन हमने पूछा कि स्टेशन पे यार पानी मौजूद नहीं था, कोई उनके मशीन में ख़राबी थी या पता नहीं क्या था। तो चलो अभी हम उतर गए कराची में।
उसके बाद ढूंढते हैं कोई सी गाड़ी जो हमें ले जाए अपने घर। उसके बाद आपसे करेंगे पूरे सफ़र की बातें और इंशाल्लाह नेक्स्ट जो व्लॉग हमारा आएगा उसके बाद उसमें आपको पूरे सफ़र का एक ओवरव्यू बताएंगे कि हमारा सफ़र कैसा रहा, कितना हमारा खर्चा आया, ये सारी चीज़ें हम अपने अगले व्लॉग में आपको बताएंगे। तो चलो ठीक है, अभी उतरते कराची, फिर देखते हैं कि हमें कौन सी अच्छी गाड़ी मिलती है कि हमें यहाँ से पैदल जाना पड़ता है। अल्हम्दुलिल्लाह फाइनली हम पहुंच चुके हैं कराची और ये है लांगडी स्टेशन। ये हमारी ट्रेन खड़ी है सामने, इसी ट्रेन से हम आए हैं। और सजाद मोटा भाई भी आ गया इधर, आमद वाले माशाल्लाह। अभी हम अपने समझो के शहर कराची में पहुंच चुके हैं और यहाँ से हम लेंगे कोई वैन वगैरह गाड़ी, तो हम जाएंगे अपनी मंजिल की जानब।